इतने सारे चावल गेहूं डले हैं, मैं तो पूरी भर के जाऊंगी यहाँ से। कबूतर, तुमको पकड़ने के लिए मालिक ने प्रबंध कर दिया है, यहाँ से चले जाओ वरना तुम फंस जाओगे। नहीं, मैं तो चावल गेहूं खा के ही जाऊंगी। मैं नहीं डरती तुम्हारे मलिक से, मैं तो चावल गेहूं खा के ही जाऊंगी। मालिक, कबूतर फंस गया, जल्दी से आओ।